लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे बुजुर्गों की डाइट में शामिल करें ये 5 तरह की चाय, होगा खांसी जुकाम से बचाव। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। बुजुर्गों की तबीयत आए दिन खराब हो जाती है। आपके संपर्क में या घर में भी ऐसे बुजुर्ग होंगे जिनकी तबीयत आए दिन बिगड़ती नजर आती होगी। इसका कारण है कमजोर इम्यूनिटी। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है रोग प्रतिरोधक क्षमता कमजोर हो जाती है। रोग प्रतिरोधक क्षमता कमजोर होने पर शरीर बीमारियों और इन्फेक्शन की चपेट से आसानी से आ जाता है। सर्दियों में इन्फेक्शन का खतरा 2 गुना हो जाता है। इस मौसम में सर्दी जुकाम या अन्य वायरल संक्रमण बढ़ जाते हैं। बुजुर्गों को इन्फेक्शन और बीमारियों से बचाने के लिए सर्दियों में हेल्दी डाइट की मदद ले सकते हैं। क्यों ना कुछ ऐसा हो जो बूढ़े लोगों को बेहद पसंद होता है, और वह है चाय। आपने अक्सर दादा दादी नाना नानी की चाय की प्याली लिए देखा होगा। तो चलिए आपको बताते हैं हेल्दी चाय के बारे में, जिसे बुजुर्गों को पिलाने से उन्हें खांसी और जुकाम जैसी समस्याओं से बचाया जा सकता है। तो पहला है सर्दी जुकाम से बचने के लिए पिए नींबू वाली चाय, यानी लेमन टी फॉर कोल्ड कफ। सर्दी जुकाम जैसी समस्याओं से बुजुर्गों को बचाने के लिए नींबू वाली चाय का सेवन करें। गले की खराश दूर करने के लिए नींबू चाय का सेवन फायदेमंद होता है। नींबू में विटामिन सी होता है। विटामिन सी की मदद से खांसी और जुकाम जैसे लक्षणों को दूर किया जा सकता है। सर्दी जुकाम से बचाएगी अदरक वाली चाय। सर्दी जुकाम से बचाव के लिए अदरक वाली चाय पिएं। अदरक की तासीर गर्म होती है। इसका सेवन से शरीर को गर्माहट मिलती है और फ्लू के लक्षणों से बचाती है। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। सर्दी जुकाम से बचाएगी ग्रीन टी। मेटाबॉलिज्म को मजबूत करने के लिए ग्रीन टी का सेवन फायदेमंद माना जाता है। ग्रीन टी पीने से इम्यून सेल्स को लड़ने की ताकत मिलती है। ग्रीन टी में एंटीऑक्सीडेंट की भरपूर मात्रा होती है। ग्रीन टी पीने से डाइजेशन भी अच्छा रहता है। दिन में 1 से अधिक बार ग्रीन टी का सेवन कर सकते हैं। सर्दी जुकाम से बचाती है कैमोमाइल चाय। कैमोमाइल फूलों में फ्लेवोनॉइड्स होते हैं। इसका सेवन करने से सर्दी खांसी और सूजन जैसी समस्याओं को दूर करने में मदद मिलती है। गले के दर्द को कम करने के लिए भी कैमोमाइल चाय फायदेमंद मानी जाती है। कैमोमाइल चाय को पीने से नींद भी अच्छी आती है। गुड़हल की चाय। सर्दी जुकाम से बचाव के लिए बुजुर्गों को गुड़हल की चाय पिलाएं। गुड़हल में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं। खांसी के कारण होने वाला जलन और वायुमार्ग को शांत करने के लिए इस चाय का सेवन करना बेहद फायदेमंद माना जाता है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।